हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बता रहा हूँ चार्जिंग का जैक मोबाइल में कैसे लगाए। ये बिगनर्स के लिए और जो चार्जिंग का पिन डालने में दिक्कत होता है उनके लिए ये वीडियो बहुत अच्छा है। मैंने बोर्ड को बाहर निकाल लिया है। अभी क्या करना है, चार्जिंग के सीसी को गम लगाना है। जो कनेक्शन का पॉइंट है उधर गम लगाना है। ये चार्जिंग का पिन को ब्लैक पेस्ट लगाया है। ये वीवो वाई12 का मोबाइल है। अभी क्या करना है, इसके बाजू माइक रहता है, इसे थोड़ा सिल्वर का टेप लगा देना है। आपको ज़्यादा माइक जाने का डाउट है तो 2 टेप लगा दीजिए। मैंने 2 टेप लगा दिया है ताकि हीट लग के माइक जाने का खतरा ज़्यादा होता है। और कुछ इस तरह प्लेट या कॉइन रख दीजिए ताकि हीट ज़्यादा माइक को न लगे। अभी ब्लोअर की मदद से इस पिन को निकालना है। 320 टू 400 तक के बीच में हीट रख के निकाल दीजिए। 350 आसपास हीट रख के निकाल दे। मैंने तो निकाल दिया है। अभी सिल्वर टेप निकाला है। अभी चार्जिंग के पॉइंट को डी सोल्डर वायर से सोल्डर को निकालना है। थोड़ा पेस्ट में डुबाए ये और सोल्डर की गन की मदद से जो सीसी के ऊपर सोल्डर है, लेड है, वो निकाल दीजिए। जिस तरह मैंने वीडियो में बता रहा हूँ, ये ईजीएस्ट मेथड है चार्जिंग का पिन डालने का। ये पेस्टेड सीसी है, थोड़ा ब्लैक पेस्ट लगा हुआ होता है, वो उसे थोड़ा सोल्डर गन से थोड़ा जला दीजिए और पॉइंट को थोड़ा सोल्डर कर लीजिए। मैंने ब्लैक पेस्टेड गम को सोल्डर से थोड़ा जला दिया है ताकि सोल्डर करने में आसानी हो। इस तरह क्लीन करके जो सोल्डरिंग का पॉइंट होता है तो उधर थोड़ा पेस्ट लगा के सोल्डर उधर लगा दीजिए ताकि अच्छा सोल्डर बैठ सके। मैंने चार्जिंग के 5 पॉइंटों को सोल्डर से सोल्डर लगा दिया है। लाइट में सोल्डर लगा दीजिए। अब ये चार्जिंग का जैक है, इस तरह आसानी से बैठ जाए। अभी चार्जिंग के जैक को पॉइंट को भी सोल्डर लगा दीजिए। थोड़ा पेस्ट लगाइए और सोल्डर का पेस्ट से उसे 5 पॉइंट को लगा दीजिए जैसे वीडियो में मैं बता रहा हूँ। सीसी बटाना बहुत आसान है दोस्तों। इसी तरह आप सीसी लगाइए, 5-10 मिनट में आपका सीसी लग जाएगा। थोड़ा पेस्ट लगाइए
सोल्डर गन की मदद से सोल्डर कर दीजिए। चार्जिंग जैक का 4 पॉइंट और उसका कनेक्शन का 5 पॉइंट भी आप सोल्डर कीजिए। मैंने सभी पॉइंट को ऑलमोस्ट ऑल सोल्डर कर दिया है। इस तरह सोल्डर कीजिए। जो मैंने ट्रिक्स बताया है उस ट्रिक से बता दीजिए। जो कंपनी का जैसा जैक बैठ गया है वैसा ही बैठ जाएगा। अभी चार्ज हो रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।